हेलो दोस्तों, मैं उमर, आप देख रहे हो ऐप इन्फॉर्मर। आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले रेड गया। जैसे कि आप लोगों ने देखा, हम लोग ने अनबॉक्सिंग कर लिया उसे, और इसे मैंने ऑर्डर किया था अमेजोन से स्पेशली मुझे, क्योंकि बिकॉज मेरे गेमिंग लैपटॉप में जो मेन कीबोर्ड है उसको यूज़ नहीं करना था, बिकॉज अगर वो एक बार ख़राब हुआ तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए मैंने अलग से मंगा लिया है RGB लाइट मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि MT02 गियर का मॉडल नेम है। और साथ ही साथ आपको इसकी पूरी डिटेल्स मिलेगी वीडियो को। तो चलिए लेट्स अनबॉक्स दिस बॉक्स ऑफ MT02 gear box। ओके, तो बॉक्स ओपन करते हैं दोस्तों, और बॉक्स ओपन करते ही हमें क्या मिल जाता है सामने से देखने के लिए देख सकते हैं आप लोग। एक छोटी सी स्पेशल कवर दिया गया जो कि प्लास्टिक में है, और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है। फिलहाल मैं आपको बाहर से डिटेल दे दूँ। इसमें हम लोग को 2-3 एक्स्ट्रा फीचर्स जो मिलते हैं उसके भी, और इसमें हमें 3 LED मोड्स देखने मिलते हैं। विंडोज़ लॉक, डबल इंजेक्शन की कैप्स है, और 90 कीज़ एंटी गोस्टिंग से, और चेंजेबल कंट्रोल नॉब है। जैसा कि आप लोगों ने देखा, मैंने बाहर रखा। इसके बारे में भी आपको डिटेल शेयर करूँगा। तब तक के लिए आप बने रहें एंड तक। और हाँ, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल पे नए हैं तो, और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर देना। चलिए आपको दिखाते हैं। पहले कीबोर्ड बाहर ले लेते हैं, और इसके वायर को देखते हैं, कुछ फंसा हुआ है थोड़ा सा, जैसे कर लेता हूँ, फिर आप लोग को दिखाता हूँ। और यहाँ पे आप लोग देख लो, ये जो वायर है थोड़ा इसमें अटका हुआ था, तो बॉक्स प्रॉपरली ओपन करना पड़ रहा था, और यहाँ पे हमने कर लिया। और फिलहाल वायर की बात करें तो वायर बहुत ही अच्छा लगा मुझे, इसकी जो मजबूती है, टिकाऊ है। और प्राइस की बात करें तो प्राइस ये 1K के अंदर नहीं आता, 1K प्रॉपरली आ जाता है, यानी कि 999। और अगर ऑफ़र रहा तो 950 तक जाएगा, उससे कम में नहीं मिलने वाला। अंडर 1K इट इज़ बेस्ट। एंड ऑल्सो प्रॉब्लम वाले भी हैं ये, मतलब ख़राब भी है उतना, मतलब पैसे के हिसाब से इसमें बहुत कम चीज़ आती है, लेकिन ठीक है, फिर भी कोई बात नहीं। यहाँ पे हम लोग ने इसकी मुंह दिखाई कर दी है, और आप लोग देख रहे हो कैसा लग रहा है ये बॉक्स, और जो कवर आता है कीबोर्ड के साथ। और यहाँ पे आप लोग इसका टाइपिंग देख सकते हो। मैं आप लोग को टाइपिंग दिखा रहा हूँ। ये रहा रेड गियर का कंपनी का, जो कि MT02 है मॉडल। ओके, और आप लोग को 1K में इससे बढ़िया RGB लाइट के साथ कीबोर्ड शायद ही देखने मिलेगा। और क्या क्या फीचर्स है, ये जो कंट्रोल नॉब है, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। सिंपल सी चीज़ है, आप लोग अपने कीबोर्ड का एक बार प्रेस करके घुमाने पे आप लोग इसका लाइट चेंज कर सकते हो, और दूसरी बार प्रेस करेंगे तो आप अपने लैपटॉप का वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं, बिना टच की पैड यूज़ किए लैपटॉप का, या फिर बिना माउस के। बस ये कंट्रोल नॉब को घुमाना है आपको। और नीचे आप लोग देख सकते हो क्या क्या दिया है। पीछे की तरफ आपको जो देखने मिलेगा, यहाँ पे देख लीजिए स्टैंड मिल गया है, 2 स्टैंड। थोड़ा सा ये हार्ड पड़ता है, तो इसे मतलब दम लगाना पड़ता है, एनर्जी लगा के खोलना पड़ता है, लेकिन ये बहुत ही मजबूत है। तो फीचर्स की बात करता हूँ, बैक लाइट विथ 3 मॉडल मिक्स कलर, जैसे कि 3 अलग अलग RGB कलर्स मिलते हैं। चेंजेबल कंट्रोल नॉब, अगर आप लोग को ब्लैक कलर का लगाना है तो ब्लैक कलर का लगा सकते हो, वो मैं भी आपको दिखाऊंगा। फिलहाल आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो कि दिया हुआ है डिटेल्स पीछे, इलेक्ट्रॉनिक्स नंबर, मॉडल नंबर। और इसमें आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो डायमेंशन 437 इंटू 140 लेंथ इंटू 35 हाइट। और वेट की बात करूँ तो 711 ग्राम का है, हमने वेट किया। और कीज़ की बात करूँ तो 104 टोटल कीज़ है, और की लाइफ 10 मिलियन क्लिक्स है। और बैकलाइट एडजस्टमेंट हाई, मीडियम, लो, मतलब इसका जो कलर है वो हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं, मीडियम, लो एंड हाई। और वर्किंग करने की बात करें तो मैक्सिमम 400 मिली एम्पियर, और केबल लेंथ 1.5 मीटर है, और सपोर्ट विंडोज 7, 8, 10 और मैक को भी सपोर्ट करता है। साथ ही साथ इसमें डबल शॉट इंजेक्शन रिवीलिंग लाइट है, 12 हॉट कीज़, मल्टीमीडिया है, प्रेस लाइट कीज़ टू स्विच बिटवीन लाइट मोड्स। और आप लोग लाइट भी बंद कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास ऐसे उसका लैपटॉप है, और उसके लिए मैंने स्पेशल से लिया, बिकॉज आई डोंट वांट टू यूज़ माय मेन कीबोर्ड ऑफ लैपटॉप। और यहाँ पे हमें इसमें देखने मिलता है, अगर हम लोग FN+ पेज अप और पेज डाउन करेंगे तो हम लोग LED की जो ब्राइटनेस है मैकेनिकल कीबोर्ड की, उसको चेंज कर सकते हैं। कुछ शॉर्टकट दिया गया है। और साथ ही साथ इसमें आपको विंडोज़ लॉक, PVC केबल और डबल इंजेक्टेड की कैप्स मिलते हैं, और 1990 गोस्ट कीज़, जैसा कि बताया। और अभी आपको मैं दिखा रहा हूँ टाइप करके कि ये बहुत ही अच्छा है, यूज़फुल है, और गेमिंग के लिए तो और बेस्ट है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, हमारे मेन जो कीबोर्ड होते हैं ना लैपटॉप के, अगर मान लीजिए आपके पास अलग से कीबोर्ड नहीं हो रहा, आप गेम खेल रहे हो और आपका कभी कभी ध्यान नहीं रहता, तो आप इतना तेज़ प्रेस कर देते हो कि आपकी वजह से जो आपका लैपटॉप है उसका मेन कीबोर्ड जो कि जुड़ा हुआ है, अगर उसमें प्रॉब्लम आया तो आपका खर्चा बढ़ जाएगा। इसलिए मैंने अलग से ये लिया कीबोर्ड, ताकि मैं कुछ भी वर्क करूँ, चाहे गेम हो, चाहे अपना कोडिंग हो, या कुछ भी हो एक्स्ट्रा एनी वर्क, तो मेरा कीबोर्ड, मतलब मेरा जो मेन लैपटॉप का कीबोर्ड है वो सही रहे। और ये रहा हमारा वीडियो, और आप लोग को सब कुछ दिखा दिया मैंने, कौन से कंपनी का मैंने लिया है। तो ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताना। मैं ओम, और आप देख रहे हो दी ओम शो R40 और ऐप इन्फॉर्मर।
तो ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, और वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर करना। मिलते हैं ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, वीडियो को लाइक कर देना। खत्म। सी यू सून।